नमस्ते। आज हम सीखेंगे स्प्लिट एसी कैसे लगाते हैं। हमें चाहिए ड्रिल मशीन, कॉपर पाइप, इंसुलेशन टेप, इंडोर यूनिट, आउटडोर यूनिट, ब्रैकेट और वैक्यूम। तो सबसे पहले हम दीवार पे निशान लगाएंगे और ड्रिल करेंगे। फिर माउंटिंग प्लेट को शिकंजा से लगाएंगे। दीवार पर एसी यूनिट को ठीक से लगाने के लिए इसे धीरे से उठाएं और ब्रैकेट के हुक के साथ संरेखित करें। इसे मजबूती से दबाएं जब तक कि ये क्लिक न हो जाए। अब ये सुरक्षित है। अब एसी बिल्कुल ठीक से बैठा है। यहाँ के नट्स भी टाइट हो गए हैं। इंडोर यूनिट से 2 कॉपर पाइप निकल रहे हैं। इंसुलेशन टेप को इस तरह से घुमाकर इसे कसकर लपेटें। अब आउटडोर यूनिट पर रिंच का उपयोग। वायरिंग एकदम सही है, रंग के हिसाब से सही जगह पे लगाया गया है, कोई खतरा नहीं, एकदम सुरक्षित। देखेंगे एयर कंडीशनर की पाइपों से हवा और नमी कैसे हटाई जाती है वैक्यूम पंप की मदद से। सबसे पहले हम वैक्यूम पंप को कनेक्ट करेंगे। तो दोस्तों, अब हम एसी के गैस वाल्व को इस एलन की मदद से खोल रहे हैं। ये देखो, खुल गया। अब ये काम सही चल रहा है। चालू है और ठंडी हवा दे रहा है। तापमान देखते हैं। हाँ, ये देखो, तापमान बिल्कुल ठीक है, सब बढ़िया चल रहा है। अच्छे से साफ कर दिया। हाँ, खुशी हुई कि आपको पसंद आया। अब ठंडक का आनंद लीजिए।